Hello everyone, welcome back to the channel. In the previous video we studied about Zygomycotina and आज हम पढ़ेंगे एक और fascinating group of fungi that is Basidiomycotina जिसे हम club fungi भी कहते हैं. So let's understand their features one by one with meanings of every scientific term. सबसे पहले Basidiomycotina belong to the phylum Basidiomycota which is also known as club fungi. मतलब ये फंजाई बेसिडियोमाइकोटिना फाइलम के मेंबर्स होते हैं. क्लब फंजाई नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इनके स्पोर्स एक क्लब शेप्ड स्ट्रक्चर पर बनते हैं जिसे बेसिडियम कहते हैं. दे आर मोस्टली मल्टीसेलर एंड फिलामेंटस विद सेप्टेट हाइफे. मतलब ये ज़्यादातर मल्टीसेलर होते हैं और इनका बॉडी स्ट्रक्चर फिलामेंटस होता है विच इज़ लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स. ये थ्रेड्स हाइफे कहलाते हैं और सेप्टेट का मतलब ये हाइफे क्रॉस वॉल्स से डिवाइडेड होते हैं. सेल वॉल इज मेड अप ऑफ काइटिन एंड ग्लूकेन्स. इनके सेल वॉल का कॉम्पोजिशन काइटिन विच इज़ अ स्ट्रॉन्ग नाइट्रोजन कंपाउंड और ग्लूकेन्स विच इज़ अ कार्बोहाइड्रेट टाइप पॉलीमर से होता है. ये दोनों सेल को रिजिड और प्रोटेक्टिव बनाते हैं. Most members are terrestrial and saprophytic while some are parasitic or symbiotic. Terrestrial मतलब जो लैंड पर रहने वाले होते हैं, saprophytic डेड ऑर्गेनिक मैटर से फूड लेने वाले, parasitic दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से फूड लेने वाले और symbiotic म्यूचुअल पार्टनरशिप में रहने वाले. Then asexual reproduction is rare, usually by conidia, oidea or budding in some yeast. मतलब ये फंजाई ज़्यादातर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिप्रोड्यूस करते हैं लेकिन कभी कभी एसेक्सुअल भी होता है. कोनिडिया आर दी स्पेशल स्पोर्स, ओइडिया आर स्मॉल एसेक्सुअल स्पोर्स एंड बडिंग एक छोटी न्यू सेल ओल्ड सेल से निकलती है. ये ज़्यादातर यीस्ट में पाया जाता है. देन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज प्रीडोमिनेंट एंड अकर्स बाय सोमैटोगैमी मीन्स फ्यूजन ऑफ वेजिटेटिव सेल्स. प्रीडोमिनेंट का मतलब है मेन प्रोसेस यहीं से होती है और सोमैटोगैमी का मतलब है वेजिटेटिव सेल्स का डायरेक्ट फ्यूजन, यानी सेपरेट गैमेट्स नहीं बनते, नॉर्मल फंगल सेल्स ही फ्यूज करते हैं. The dikaryotic phase is prolonged and dominant in the life cycle. डायकैरियोटिक फेज वो होता है जब एक सेल में दो न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं. ये फेज इन फंजाई में लॉन्ग टाइम तक रहता है और लाइफ साइकिल का मेन स्टेज होता है. Then sexual spores are basidiospores produced exogenously on club-shaped basidia. मीन्स सेक्सुअल स्पोर्स का नाम बेसिडियोस्पोर्स है और एक्सोजीनसली का मतलब स्पोर्स बाहर की साइड बनते हैं और ये बेसिडियम के सरफेस पर फॉर्म होते हैं. बेसिडियम क्लब शेप्ड सेल है जिसके सरफेस पे ये फॉर्म होते हैं. देन ईच बेसिडियम टिपिकली बियर्स 4 बेसिडियोस्पोर्स ऑन स्टेरिगमेटा. मीन्स हर बेसिडियम पर यूजुअली 4 बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं. स्टेरिगमेटा एक छोटी स्टॉक्स होती हैं जिनके ऊपर ये स्पोर्स लगे होते हैं. Then karyogamy occurs in the basidium followed by meiosis. Karyogamy is the fusion of two nuclei and meiosis is the reduction division. Means diploid से haploid बनता है. तो ये दोनों प्रोसेस बेसिडियम के अंदर ही होती हैं जिससे न्यू हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं. Basidia are aggregated in fruiting bodies called basidiocarps. मतलब कई सारी बेसिडिया मिलकर एक विजिबल फ्रूटिंग बॉडी बनाते हैं जिसे बेसिडियोकार्प कहते हैं. एग्जाम्पल्स मशरूम्स, पफ बॉल्स और ब्रैकेट फंजाई. Then basidiocarps are large, fleshy and often visible to the naked eye. मीन्स ये फ्रूटिंग बॉडीज जैसे मशरूम लार्ज और सॉफ्ट टिश्यू के बने होते हैं और आंखों से इजीली देखे जा सकते हैं. Basidiospores are non-motile and dispersed by wind, insects और water. मतलब ये स्पोर्स मूव नहीं करते बट एयर, इंसेक्ट्स या वाटर के थ्रू स्प्रेड होते हैं. इससे रिप्रोडक्शन और कोलोनाइजेशन होता है. They play a major role in wood decay and recycling of organic matter. ये फंजाई नेचर के डिकम्पोजर्स हैं. ये डेड वुड और लीव्स को डिकम्पोज करके न्यूट्रिएंट्स को सॉइल में वापस लाते हैं जिसको हम न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग भी कहते हैं. देन इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट मेंबर्स इंक्लूड एडिबल मशरूम्स, Agaricus, plant pathogens, Puccinia और Ustilago and hallucinogenic fungi that is psilocybe. Agaricus एक एडिबल मशरूम है. Puccinia रस्ट कॉजिंग प्लांट पैथोजन है. Ustilago स्मट कॉजिंग फंगस है और psilocybe एक साइको एक्टिव और हेलुसिनोजेनिक फंगस है.
Hallucinogenic fungus means mind affecting. Some cause severe plant diseases like rust and smuts. Basidiomycotina के कुछ members plant में dangerous diseases cause करते हैं, जैसे rust is caused by Puccinia and smut is caused by Ustilago. Then कुछ common examples हैं इनके Agaricus, Puccinia, Ustilago, Polyporus and psilocybe. So that was all about Basidiomycotina, the fascinating club fungi. तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो ड्यूटेरोमाइकोटिना आप मिस ना कर सकें. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग.